मैंने लिया यहाँ से ऑयल, ये मैं अभी अभी इसको गर्म करके लाई हूँ। और ये मैंने लिया कान के पीछे वाला पार्ट और उस पे मैंने लगाया। ठीक है, ठीक है, इस तरीके से प्राइवेट पार्ट में भी लगाना है। ठीक है, कानों के पीछे भी लगाना है अच्छे तरीके से, ताकि जो मसला है, जो कंजेशन है, अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो जाए। बेबी इधर हो मेरी जान। अब मैं थोड़ा सा और लेती हूँ और मैं लगाती हूँ इनके कानों के पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, ये कुछ हद तक हमने कर लिया। थोड़ा सा इधर लगा दो, वैसे तो इसकी स्मेल बड़ी ही बुरी होती है। ये मैंने इतना सा मैं ले रही हूँ और मैं ज़ाया तो कुछ होने देती भी नहीं हूँ वैसे भी। मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं किसी भी चीज़ को ज़ाया करूँ। तो अब मैं इनके इस तरीके से हम बिस्मिल्लाह करते हैं, कुछ करते हैं हम इनके। मैं लगा रही हूँ तो ये तो रब करेंगे हम, ऐसे करके ना, ऐसे करके रब करेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है मेरा एक हाथ मसरूफ़ है और मुझे अल्लाह ताला ने सिर्फ 2 ही हाथ दिए हैं। तो मैं 2 हाथों की मदद से मतलब कोशिश पूरी है और अल्लाह करे कि इससे फ़र्क पड़ जाए आफ़ियत के साथ। वैसे तो अंडर आर्म्स में भी लगाते हैं, मैं सोच रही हूँ अंडर आर्म्स में भी लगा दूँ, मतलब जहाँ जहाँ मौका मिले वहाँ लगा दूँ, ताकि जो है वो अभी जिस तरीके से मैं इस तरीके से लगा रही हूँ। ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से मैं लगा रही हूँ उसको, मैं बार बार ऐसे करके, सो दैट ठीक है। ये देखें, तो इससे फ़ायदा ये होगा छोटे छोटे पैर, ये फ़ायदा होगा, एक तो उनको माशाल्लाह सुकून भी मिल रहा है। ये फ़ायदा होगा कि इंशाल्लाह ताला कंजेशन ख़त्म हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से। और ये मैंने थाल के ऊपर रखा हुआ है। ठीक है, बस अभी ये वीडियो इंशाल्लाह अपलोड हो जाएगी। 2-3 वीडियो पेंडिंग में है और ये वाले पैर की भी ऑलमोस्ट सूख गया है। ठीक है, बाकी हम इधर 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 सारे लग गया। थोड़ा सा गर्दन पे मैंने शावर अभी बस आ रही है मेरे हाथों से बड़ी ही गंदी स्मेल, लेकिन चलो अब हम जो है वो ये सॉक्स उनको वापस पहना देंगे। दैट्स इट। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अल्लाह हाफिज़।